हाय फ्रेंड्स, मैं हूं रमन रहेजा। आपकी तरह और आपके जैसे 250 करोड़ और लोगों की तरह एक क्रिकेट फैन मैं वापस आया हूं एक नए एपिसोड के साथ 180 नॉट आउट के। और आज हम बात करेंगे डोमेस्टिक क्रिकेट एंड T20 लीग्स के बारे में। But I think, yeah, I think 2005 New Zealand played Australia in the first ever 2020 international, and I think that just snowballed from there. 2007 World Cup, India winning, IPL, to where it is now. A lot has changed. During that time, you need to go through stages to come up. Now what can happen that if you play one IPL, you can get an entry to international team as well, Indian team, which is, I think, has become easier. We all need to make sure that, you know, we find some sort of ground that we don't get excited for just one season. For any kind of player. लीग हमेशा अच्छी बात है, बट हम ये ना भूलें कि जिस चीज़ से हमें पहचान मिली है वो कंट्री है। तो कंट्री इज ऑलवेज फर्स्ट। अगर फ्री टाइम मिलता है, बीच में गैप है, लीग्स हो रहे हैं, सो मैं चाहता हूँ कि कोई भी वो लीग मिस ना करे। It's a bit more easier to get into international cricket. A lot of guys get more easy opportunity now because I think with the T20 as well, you know, you kind of have that ratio where, you know, players leaning more to franchise cricket. For players, there are many opportunities now. So, but I think country has become ahead. It has to come number one because that jersey, that feeling, you will never get that from any other jersey. So I feel that. God of cricket, Sachin Tendulkar ji ne recently ek statement mein kaha tha कि मेरे पूरे करियर में जब भी मुझे मुंबई टीम के लिए खेलने का मौका मिला, मैं उसके लिए काफी पैशनेट रहा। उन्होंने ये भी कहा कि जब इंडियन प्लेयर्स डोमेस्टिक टीम्स के लिए खेलते हैं तो उससे नौजवान खिलाड़ियों को कुछ सीखने का मौका मिलता है और नए टैलेंट को मदद मिलती है, बट इससे नेशनल प्लेयर्स को भी मौका मिलता है कि वो अपने बेसिक स्किल्स को रीडिस्कवर कर सकें और वापस फॉर्म में आ सकें। वाह, क्या बात है सचिन सर। खिलाड़ियों के लिए इंटरनेशनल मैचेस खेलने से पहले डोमेस्टिक क्रिकेट शायद सबसे इंपॉर्टेंट प्रूविंग ग्राउंड होता है। इंडिया में अलग अलग लेवल्स पे ऐसे सारे डोमेस्टिक सर्किट्स होते हैं। इंडियन डोमेस्टिक सर्किट में हर साल 1800 से ज्यादा मैचेस होते हैं, है ना ये कमाल की बात। शायद पूरी दुनिया में इससे ज्यादा डोमेस्टिक मैचेस किसी और देश में नहीं होते। कुछ सालों पहले तक अगर किसी भी प्लेयर का इंटरनेशनल मैचेस खेलने का सपना होता था तो उसे पूरा करने का एकमात्र रास्ता इंडिया की डोमेस्टिक सर्किट से होते हुए जाता था। फिर आया आईपीएल का दौर और खुल गया एक शॉर्टकट टू सक्सेस, लेकिन ये अलग कहानी है जिसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। क्रिकेट के लेजेंड्स से बातचीत के दौरान जब मैंने डोमेस्टिक सर्किट के बारे में बात करी और उनकी राय पूछी तो सबने अपने देश की डोमेस्टिक लीग्स की काफी तारीफ करी। सबसे पहले सुनिए इरफान पठान को। यू नो, इफ यू वांट टू प्ले फॉर बरोड़ा रणजी ट्रॉफी, because at that time only one Indian team was there, no IPL. You play Ranji Trophy, Dilip Trophy, or play for India under 19 and then go to international level, and that's the only aim we had. Now things have changed, and during that time you need to go through stages to come up. Now what can happen that if you play one IPL, you can get an entry to international team as well, Indian team. Even despite I had a lot of fractures in my back in 2019. I played Dilip Trophy, I played Ranji Trophy, I played even Mushtaq Ali during that that season with the fractures. Unfortunately, we couldn't find out because of the scan had, only 1.5 Tesla machine, which we went to Australia at that time, and then we came to know with that better machine that I had so many fractures. Even though I had a scare that I might lose out on walking in the future, but I kept pushing myself with the painkillers. Because I wanted to play for India. So that priority was always there. When I came to Jammu Kashmir cricket as well for 2 years, my contract was about, I don't talk about money, but my contract was only 20% of the money which I was leaving. With the Caribbean Premier League, I had contract
of Caribbean Premier League in my hand with the league on top of whatever the franchise will pick me. The league had promised me a certain amount. Canada Premier League, T10 Premier League. I'm talking about 2018. Yes. And one more league. So there were four leagues. And compared to that, I was getting only 15 to 20% amount in JKC. So it was not about money. I wanted to give something back to cricket, Indian cricket that too. And I was glad that I took that decision. Suresh Raina, Mr. IPL ka ye tha kehna. I played a lot of first class cricket. Yeah. Mujhe yaad hai Rahul Dravid ne, even my coach jo the, wo hamesha bolte the ki whenever you have done playing for country, जब भी आप वापस आते हो प्ले फर्स्ट क्लास क्योंकि मुझे चार दिन वाले पाँच दिन वाले आई प्लेड लॉट ऑफ टैमशील ट्रॉफी मैचेस मोनिदुल्ला कप शीश महल ट्रॉफी जो भी लीग मैचेस होते मैंने खेला क्योंकि मुझे पता था कि आप जब तक 90 ओवर बैटिंग करोगे तो 20 ओवर का आपको आइडिया मिल जाएगा तो आई ऑलवेज प्लेड डोमेस्टिक क्योंकि उससे मुझे एक पता चला मेरा फोर स्टंप कहाँ पर है मेरा बैट कैसे आ रहा है वाज वाचिंग द बॉल फ्रॉम दैट और रेड बॉल ने मेरा व्हाइट बॉल क्रिकेट बहुत इंप्रूव किया दो आई डिडंट प्ले दैट बिग टेस्ट मैचेस आई प्लेड 18 टेस्ट मैचेस और 17 50 जो तरीका है वो बहुत इंपॉर्टेंट है 90 ओवर के बाद आप खेलते हो 50 ओवर फिर उसके बाद 40 ओवर भी खेले लीग के मैचेस बट जो जितने मैचेस हैं उन्होंने बड़ा इंप्रूव किया तो जो भी यंगस्टर अगर ये इंटरव्यू सुन रहा है प्लीज डू प्ले फर्स्ट क्लास क्रिकेट इज वेरी इंपॉर्टेंट और आपको बैटिंग हो जो स्पेल होते हैं ना अभी दो ओवर डाले चार जो 15 ओवर का स्पेल डालना आपको उसके लिए दो दिन अच्छा सोना है ट्रेनिंग करनी है फर्स्ट क्लास का अलग ही मजा सर क्रिकेट की डोमेस्टिक लीग्स के बारे में जब हम बात करते हैं तो बहुत जरूरी है कि हम काउंटी क्रिकेट के बारे में बात करें ये ना सिर्फ इंग्लिश क्रिकेट का बैकबोन रहा है लेकिन वर्ल्ड क्रिकेट के कई सारे सितारे भी इसको एक इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग ग्राउंड मानते हैं इंडिया की ही बात कर लें तो सुनील गावस्कर से लेकर सचिन तेंदुलकर राहुल द्रविड़ मोहम्मद अजहरुद्दीन अनिल कुंबले और बहुत सारे लेजेंड्स ने काउंटी क्रिकेट मैचेस खेले हैं काउंटी मैचेस करीब 1890 से चलते आ रहे हैं आइए सुनते हैं इंग्लिश क्रिकेटिंग लेजेंड रायन साइड बॉटम का काउंटी क्रिकेट की लंबी जर्नी के बारे में क्या कहना है When I first started, it was just mainly county cricket, and you played a little bit of one day cricket amongst that. But now you've got so many different formats. And the entertainment is there. I think you see how many children are watching the game now. Boys and girls are taking up the sport, which is great. And yeah, I think for me, for every player, I'm sure they've all said the same, county cricket was the sounding block for me and my development to go on and to play international cricket and then to play the shorter formats of the game. You know, it tests you technically, mentally, physically. Which you need now to play, you know, T20s and 50 over cricket. Domestic cricket की बात करते हैं, तो अभी कुछ time पहले कुछ controversy हुई थी Indian domestic cricket को लेकर. और हाल ही में Indian cricket team के captain रोहित शर्मा ने कहा कि domestic cricket सिर्फ कुछ cricketers के लिए ही नहीं है, जब भी आप available हों और आपकी तबीयत ठीक हो, तो आप ये matches जरूर खेलें. कप्तान साहब ने कहा तो जरूर इस बात में बहुत वैल्यू है ज्यादातर क्रिकेटर्स मानेंगे कि डोमेस्टिक क्रिकेट सर्किट्स ही वो पहला कदम है जो उनको इंटरनेशनल क्रिकेट की तरफ ले जाता है ये बात सिर्फ इंडिया के बारे में सच नहीं है आप देखिए ऑस्ट्रेलिया में शेफील्ड शील्ड हो या पाकिस्तान में कायदे आजम लीग हो इन लीग की बदौलत ही नए नए टैलेंट नेशनल लेवल पर उभरते हैं लेकिन जमाने के साथ साथ डोमेस्टिक क्रिकेट में भी बदलाव आ रहा है अब आगाज हो चुका है नई लीग्स का जिसमें क्रिकेट की स्पीड भी तेज हो रही है और साथ ही साथ खेल में एक ग्लैमर और ग्लिट्स का एलिमेंट भी जुड़ चुका है क्या क्रिकेट अब फाइनली ट्रेडिशन को बैकसीट में रखकर एक मॉडर्न दौर की तरफ बढ़ रहा है क्या इन नई लीग्स का पैसा प्लेयर्स को डोमेस्टिक सर्किट के हार्डवर्क से ज्यादा आकर्षित कर रहा है अब भारत में किसी भी क्रिकेट फैन को पूछ लो वो आपसे यही कहेगा कि आईपीएल क्रिकेट की सबसे बड़ी लीग है और तो और अगर आप स्पोर्ट्स लीग्स की इकोनॉमीज की बात करें IPL ग्लोबल स्पोर्ट्स में दुनिया में
दूसरी सबसे बड़ी लीग मानी जाती है। इस मामले में अमेरिका की NFL नेशनल फुटबॉल लीग सबसे बड़ी लीग है। लेकिन ये सब हुआ कैसे? T20 लीग्स तो 2003 से चली आ रही हैं, लेकिन IPL ने आते ही दौर की सूरत बदल दी। सुनिए सैयद किरमानी साहब का क्या कहना है। I think Kapil Dev was instrumental to start this. Indian Cricket League he had started, right? And then there was a little bit of a conflict between Kapil Dev and BCCI. So on those bases, then they joined hands together, right? And then BCCI took over. जब इंडियन टीम ने 2007 में T20 वर्ल्ड कप जीता, उसके अगले ही साल 2008 में IPL की शुरुआत हो गई, और वो पहली रात कौन भुला सकता है। आइए सुनते हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट विक्रांत गुप्ता का इसके बारे में क्या कहना है। दिल्ली में ताज पैलेस होटल में IPL लॉन्च की गई थी। जहां तक मुझे याद पड़ता है, सचिन तेंदुलकर थे, अनिल कुंबले थे, राहुल द्रविड़ हु इज द कैप्टन, और सौरव गांगुली थे। तो बड़ी अनाउंसमेंट्स हुई कि जी IPL आ रहा है, ये होगा, वो होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा। तो सौरव मेरे साथ मेरी कार में बैठे, मैं उनको एयरपोर्ट छोड़ने गया, 20 मिनट का रास्ता था। मैंने कहा, दादा आपको लगता है कि इतना बड़ा हो जाएगा IPL? दादा ने कहा, यार ये सब बातें हैं, कहाँ यार, मतलब पता नहीं ये क्लब क्रिकेट। आपको एक और मैं बताता हूँ वाक्य, टीवी चैनल्स के साथ IPL का झगड़ा हो गया। IPL ने कहा जी हम आपको फुटेज नहीं देंगे, तो NBA नेशनल ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन ने ये कहा फिर हम कवर नहीं करेंगे। और पिछले दो दिन से ये चल रहा है कि शायद IPL की कवरेज मीडिया में नहीं होगी, बिकॉज जो सर्टेन डिमांड्स हैं वो मानी नहीं जा रही है। आपको मालूम है कि फ्रेंचाइजीज का इतना प्रेशर था, एंड ललित को खुद भी नहीं पता था कि ये IPL कहाँ जाएगा कहाँ नहीं जाएगा। तो जो NBA के जो सीनियर लोग थे, वो देवर इन बॉम्बे एक मीटिंग में, और वो मीटिंग सुबह 4 बजे खत्म हुई है, जिसमें ये डिसाइड किया गया कि भाई जो फेयर यूजेज पॉलिसी में आप न्यूज चैनल्स को फुटेज देंगे। उसके बाद ब्रेंडन मैकलम आए, तो मैं जब अब व्हेन यू रोल बैक, अगर उस टाइम ब्रेंडन मैकलम ने वो 158 ना बनाए होते, उस टाइम पर न्यूज चैनल्स को इतनी आपने प्रायोरिटी और इतनी एक्सेस ना दी होती, तो शायद आज ये हालात ना होते। और सुनिए न्यूजीलैंड के महान लेजेंडरी क्रिकेटर रॉस टेलर जी का क्या कहना था IPL के बारे में। For New Zealand cricket especially, I think IPL was fantastic. We got to rub shoulders with the best players in the world. I was fortunate enough to get picked up in that first 2008 at Bangalore. Had 3 fantastic years there, playing with Dravid, Kumble, Callis, Boucher, Steyn, you know, world-class players. And I think, obviously not only myself, but a lot of the other New Zealand players were playing with Dhoni and Tendulkar and seeing how they go. And I think New Zealand cricket owe a lot to IPL and the format of 2020 cricket. पिछले 17 सालों में IPL ने क्रिकेट में इतनी बड़ी हलचल मचा दी कि आज ICC के दूसरे बड़े मेंबर्स भी जब अपना शेड्यूल बनाते हैं तो IPL के लिए एक विंडो खाली छोड़ दी जाती है, ताकि उनकी कंट्रीज के प्लेयर्स उस वक्त दूसरे टूर्स में बिजी ना रहें और IPL खेल सकें। ये है IPL की पावर। अक्टूबर 2021 में IPL में जुड़ी 2 नई टीमें, लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस। लखनऊ की टीम के लिए बिड लगी थी 7000 करोड़ से ज्यादा, और गुजरात के लिए 5625 करोड़ की। वाह। और मैं आपको बताऊं, IPL की वैल्यूएशन लगभग 1,00,000 करोड़ की मानी जाती है। 2022 में IPL के मीडिया राइट्स की बिड लगी थी, और 5 सालों के राइट्स 48,000 करोड़ से भी ज्यादा के खरीदे गए, यानी कि लगभग $6.2 बिलियन। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग इंडस्ट्री में आज तक इससे बड़ी डील नहीं हुई है। कंपैरिजन के लिए आपको एक नंबर और बताता हूँ। उसी फाइनेंशियल ईयर में गोवा के पूरे स्टेट का बजट 25,000 करोड़ के आसपास का था। अब तक IPL करीब 80,000 करोड़ से ज्यादा का रेवेन्यू बना चुका है। अब जब लीग में इतना पैसा आ रहा हो, तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट मिलता है खिलाड़ियों को। 2008 से अब तक
लगभग 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा सिर्फ सैलरीज में डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है प्लेयर्स की। 2024 के आईपीएल की ही बात करें तो अभी हाल ही में ऑक्शन में हुई हैदराबाद की टीम ने पैट कमिंस पर 20.5 करोड़ की बोली लगाई थी, जो एक रिकॉर्ड बना। लेकिन उस रिकॉर्ड को टूटने में ज्यादा वक्त नहीं लगा, क्योंकि उसी दिन मिचेल स्टार्क ने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया था जब कोलकाता की टीम ने उन पर 24.75 करोड़ की बोली लगाई। न्यूएस्ट मेंबर टू द कोलकाता टीम एट 24 करोड़ एंड 75 लाख सोल्ड। व्हाट अ वेलकम बैक फॉर मिचेल स्टार्क। हर्षा बोगले ने एक बिजनेस टुडे आर्टिकल में हाल ही में एक बात कही, प्योरली फ्रॉम अ फाइनेंशियल इंप्लीकेशन, द अराइवल ऑफ द आईपीएल इज द बिगेस्ट टिपिंग पॉइंट सिंस इट मूव्ड द बैलेंस अवे फ्रॉम 2 to 3 एस्टैब्लिश्ड पावर्स टुवर्ड्स इंडिया। पावर और पैसे की एक दोस्ती होती है, और हर्षा भोगले जी ने ये बहुत अच्छे से समराइज किया है। आईपीएल के आने से बीसीसीआई की ग्लोबल लेवल पर इज्जत तो बढ़ी है, लेकिन उसका अकेले कारण आईपीएल नहीं है। बीसीसीआई के सभी राइट्स काफी अच्छी इनकम जनरेट करते हैं। आईसीसी में भी अब इंडिया के स्पॉन्सर्स सबसे ज्यादा होते हैं। टी20 लीग्स के आने से सिर्फ पैसा ही नहीं आया, इससे क्रिकेट की पूरी दुनिया में एक शिफ्ट आया है। लीग्स की बदौलत उभरते खिलाड़ियों को अपना टैलेंट दिखाने का एक नया प्लेटफॉर्म मिल चुका है, और तो और इससे नए खिलाड़ियों को लेजेंड्स के साथ खेलने का मौका मिलता है और काफी कुछ सीखने का भी। अलग अलग टी20 लीग्स में क्रिकेट खेलने से खिलाड़ियों को हर टाइप की पिच और कंडीशंस में खेलने का एक्सपीरियंस भी मिल जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, लीग से नेशनल सिलेक्शन का एक शॉर्टकट्स भी मिल गया। आईपीएल के आने से यह फायदा कई खिलाड़ियों को मिला। मैंने स्टुअर्ट बिनी से पूछा कि क्या उनके जमाने के मुकाबले इंटरनेशनल लेवल पर आना अब ज्यादा आसान हो चुका है। सुनिए उन्होंने क्या कहा। I wouldn't say easier, it's just quicker, I guess. You get there quicker than, for example, me playing 10 years of Ranji Trophy cricket and then getting an IPL opportunity. But now if you have one good domestic season and backed up with another one and one good IPL season, you see guys playing in the Indian setup. So again, yes, it's definitely a lot shorter the period. Guys don't go through the grind as much as guys who were playing 10, 15 years back, absolutely went through a rigid grind of first-class cricket, Buchi Babu tournaments, corporate tournaments, good Ranji Trophy season, good Mushtaq Ali season, then an IPL slot, good 2-3 years of IPL, then you get your shot or your call in the Indian setup. But now things have changed. It's so fast to see guys who've done well in one IPL playing for India, and you don't see a difference, I see. These guys play the same way in the IPL, and when they come to the Indian team, they're the same. They're fearless guys, so it's a shorter route. But success, I'm not too sure how long that lasts, because you need to be prepared under a lot of mental stress when you're playing international. It's easy to get into an Indian team, but getting there is the easiest thing. It's about sustaining, it's about playing 5, 6, 7 years for the Indian setup. That is what people are looking to do. मैंने यही सवाल मोहम्मद कैफ से भी पूछा, सुनिए उनका क्या कहना है। I think अभी मौके ज़्यादा मिलते हैं। पहले प्लेयर को इतना अपना टैलेंट शो करने के लिए ज़्यादा प्लेटफॉर्म शायद नहीं थे, ज़्यादा मौके नहीं थे। आई रिमेंबर माई फर्स्ट क्लास डेब्यू व्हेन आई मेड मैं रणजी डेब्यू फॉर यूपी, आई मेड 13 रन्स इन दैट गेम, फर्स्ट गेम अगेंस्ट बंगाल, आई रिमेंबर इन कोलकाता, एंड आई थॉट माई करियर वॉज ओवर, आई विल नेवर गेट अ चांस अगेन। पर यूपी में था कल्चर की एक मौका हो गया, कुछ नहीं किया, देन दैट्स इट, दोबारा मौका नहीं मिलेगा। तो इन माई केस मुझे एक और मौका मिला, क्योंकि आई वॉज प्लेइंग फॉर 19 इंडिया, आई वेंट टू साउथ अफ्रीका, श्रीकांत जब हमारा श्रीकांत सर कोच थे, व्हेन ही केम बैक उन्होंने काफ़ी मेरा नाम लिया, मोहम्मद कैफ काफ़ी टैलेंटेड है, इसको देखना चाहिए यूपी के लिए। तो एक मीडिया में काफ़ी हाइप थी मेरे बारे में, तो मुझे एक से ज़्यादा दोबारा मौका मिल गया, और सेकेंड मैच में आई स्कोर 100। अब मौके ज़्यादा मिलते हैं। अभी अगर आप रणजी नहीं भी खेल रहे हो,
अगर आईपीएल के थ्रू आपको जगह मिलता है आईपीएल के थ्रू आ सकते हो, एंट्री ले सकते हो, नहीं तो आप किस स्टेट के लिए रणजी खेल रहे हो, वहाँ बहुत रन बना रहे हो इसे, अब आप अच्छे अच्छा खेलो, लोग आपको घर से उठा के लेके जा रहे हैं, स्काउटिंग के लोग इतना घूम रहे हैं हर जगह, यू नो उनकी निगाहें बिल्कुल ढूंढ रहे होते हैं कि भाई टैलेंट है कहाँ। तो ऐसा दौर आ गया अभी, पहले तो शायद आपको बोलना पड़ता भाई मीडिया, हम मुझे ज़्यादा मेरे इलाहाबाद में हमारे एक दैनिक जागरण थे, उनको हम 100 मारने के बाद उनके पास जाते थे शाम में, उनके प्रेस, हाँ प्रेस के पास, कि सर 100 मारा है, मेरे पापा भी फादर भी किया 100 मारा है, इसका नाम डाल दो कल पेपर में। तो हमें 100 मारने के बाद मीडिया के पास भागना पड़ता था बॉस, कि लेट द वर्ल्ड नो, लेट द सिटी नो कि बॉस ये मोहम्मद क्या जैसा प्लेयर अच्छा कर रहा है ये क्लब मैचेस में, वो जमाना मैंने देखा है। हरभजन सिंह ने भी बदलते दौर की मुझसे कुछ बातें करी। उन दिनों खेलना बहुत मुश्किल था, इवन टू गेट इनटू द रणजी स्क्वाड वाज अ वेरी वेरी डिफिकल्ट थिंग। यू सी द टीम्स ऑफ दिल्ली, मुंबई, यू नो ऑल द बिग स्टेट्स, दे हैव ब्रिलियंट प्लेयर्स, कर्नाटका, इवन दे लाइक 8 to 9 इंडियन प्लेयर्स दे वर प्लेइंग इन द रणजी टीम। टू गेट इनटू दैट रणजी टीम वाज सो डिफिकल्ट। तो हमारे पंजाब की अगर बात करूँ, व्हेन आई प्लेड माई फर्स्ट डेब्यू गेम फॉर पंजाब, माई कैप्टन नवजोत सिंह सिद्धू, दैन विक्रम राठौर, वहाँ पे ऐसे दिग्गज खिलाड़ी और कई थे जहाँ मतलब मेरे जैसे बंदे को घुसना, टीम में आना, 16 में आना बहुत बड़ी बात है, 11 की तो बाद में बात है। बट वेयर एज नाउ विद सो मच ऑफ क्रिकेट हैपनिंग अराउंड द वर्ल्ड, यू नो देर आर सो मच ऑफ अपॉर्चुनिटी, यू नो पीपल आर प्लेइंग इन वेरियस लीग्स in India, in England, in Australia, you know, a lot of people are getting chances nowadays, which is a good thing. So this is how the cricket have evolved. You know, ki wo sirf aap Ranji ke zariye nahi aate ho, ab aap agar Indian League, Indian Premier League mein acha karte ho, ab dekhenge wahan se bhi bahut ladke jo hain wo India ke liye khele hain and they have done well. You know, you talk about Hardik Pandya ya fir Jasprit Bumrah, they are probably these two prime example of Indian Premier League. You know, they have produced some serious cricketers for India. So these leagues have actually helped a lot of cricketer. एक जमाना था जब रणजी मैचेस खेलने प्लेयर्स के लिए एक शान की बात हुआ करती थी, क्योंकि जैसा कि मैंने पहला भी कहा, नेशनल टीम तक जाने का एक ही रास्ता था जो रणजी से होकर जाता था। अब सुनिए एक ऐसे लेजेंड की बात जिन्होंने तमिलनाडु, विदर्भा और हैदराबाद के लिए रणजी खेलते हुए 10,000 से भी ज्यादा रन बनाए। मैं बात कर रहा हूं एस बद्रीनाथ की। For me to get the Tamil Nadu cap was not easy. I came in an era where Tamil Nadu team was a star-studded team. जब मैं टीम में आया था 2000 में, आज हमारा मणिपाल टाइगर्स का कोच रॉबिन सिंह मेरा पहला कैप्टन था, तो वो टीम में था, अब दूसरा कोच है हेमंग बदानी था, वो श्रीधरन श्रीराम था, श्रीधरन शरद था, रॉबिन सिंह था, टी कुमरन था, सड़गोपन रमेश था, सारे 5-6 प्लेयर जब तक इंडिया पे खेलते थे जब मैं रणजी ट्रॉफी टीम में आया था। तो रणजी ट्रॉफी टीम में आना मेरे को बड़ी मुश्किल बात था और बड़ी अचीवमेंट था। आई थिंक व्हेन आई स्टार्टेड प्लेइंग क्रिकेट देयर वाज़न्ट मच क्रिकेट, इट वाज़ फर्स्ट क्लास, दैट वाज़ द रूट, यू हैड टू प्ले फर्स्ट क्लास, यू हैड टू प्ले दुलीप, दियोदर, ईरानी एंड देन गेट द इंडियन कैप। बट आजकल तो बहुत ज़्यादा T20 लीग्स भी आ रहे हैं और ये प्लेयर का माइंडसेट यही होगा ना, अगर स्टेयर्स भी है, लिफ्ट भी है तो हम लिफ्ट ही पकड़ेंगे, चांस मिलेगा तो लिफ्ट मिलेगा तो अच्छा होगा, भाई सीधा ऊपर जा सकते हैं। तो ये तो है, आई थिंक लाइक आई सेड, आई डोंट वांट टू कंपेयर एनीथिंग, बट ऐसा ही बन गया है। जैसा अभी कुछ लेजेंड्स ने बताया, उभरते खिलाड़ियों को आजकल नेशनल टीम में पहुंचने का एक नया रास्ता मिला है T20 लीग्स के थ्रू। मैंने तिलक रत्न दिलशान से भी बात करी और उनके शुरुआती दिनों के बारे में पूछा और उन्होंने बताया, I still remember when I watched 1996 World Cup winning, entire village we have one TV, that also no power, we had to put the battery and put the wire to TV. I used to play 5 years first class and every 5 years I had to go get 1000 runs in first class. Then I got opportunity to play Sri Lanka A. Still I had to fight Sri Lanka A 2 years and get a chance. 1999, that also Arjun and Aravind take the break that tour. Then I got opportunity. Now, without playing any, some players play, without playing any 5 first class matches, they are getting a national because cap. Because of T20. And national cap. And hardly, say some guys
retire early and play T20 and T10 and all the leagues happening all over the world. But still, that how we players taking from themselves. I want to play a long game more. We have to short it and play a shorter format. Depend on them. But still, some good players like to play test cricket. अब सुनिए एस श्रीशांत को, जिन्होंने मुझे बताया कि इन T20 लीग से प्लेयर्स को एक मच डिजर्व्ड स्पॉटलाइट भी मिली, लेकिन एक ट्रेडिशनल रूट का होना भी जरूरी है। I am old school, so I will say I'll still play, win that matches for your club, play those company matches, play your state, play for your state, because if the base is really good, then when you come to the league, you get more respect. There are certain few cricketers who just plays the league and then gets into the country. But if you look at their history also, they have played first class, they have done extremely well. And whoever does well, in, especially in a league like IPL or any other leagues across the globe, when they play for the country, it's not the same intensity, I believe, because it's of experience. Yes, thanks to all the leagues that and a guy from nowhere comes, gets the main wicket and he's everywhere. IPL ke aane se सभी लेजेंड्स ये जरूर मानते हैं कि डोमेस्टिक क्रिकेट एक बहुत जरूरी सफर है जो हर क्रिकेटर को तय करना चाहिए, लेकिन फाइनेंशियल सिक्योरिटी एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। ऐसा ही कुछ गौतम गंभीर ने भी बोला। If you see, in today's day and age, you always have far more opportunity as compared to what it was in 1990s. And for me, I think it's always a blessing. That when you've got more opportunities, because you've got to realize it's not only about opportunities, it's about probably financial security as well. As a sportsman, imagine what 15 years back, how much financial security did a sportsman had? And but if in today's day and age, it's LLC, it's IPL, you see the see what BCCI does and all that stuff. So I feel, I think at the moment, I think I'm pretty happy that the kind of facilities what BCCI has generated and created for the new generation, and that's why cricket has become a religion in India. जहां IPL में अनकैप्ड प्लेयर को 20 लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, वहीं रणजी ट्रॉफी के 11 खिलाड़ियों को उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से 40 से 60 हजार रुपए तक की पर मैच फीस मिलती है। ये कंपैरिजन तो काफी अनफेयर है। अब लीग्स में इतना पैसा आ रहा है तो इसके सामने क्रिकेट बोर्ड्स की डोमेस्टिक सर्किट्स की लीग्स की फीस फीकी लग जाती है। बीसीसीआई भी इस सच्चाई से परे नहीं है। कुछ महीनों पहले बीसीसीआई के सेक्रेटरी जय शाह ने अनाउंसमेंट की थी कि सब कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर्स को कंपल्सरीली रणजी क्रिकेट खेलना पड़ेगा। सब प्लेयर्स को एक लेटर भी भेजा गया था जिसमें लिखा था कि ये एक कंसर्न की बात है कि प्लेयर्स आजकल रणजी स्किप कर रहे हैं और लीग्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। जय शाह जी ने साफ साफ कह दिया था, और मैं उन्हें कोट कर रहा हूं, नखरे नहीं चलेंगे। लिमिटेड ओवर क्रिकेट में पैसा और ग्लैमर दो बहुत बड़े फैक्टर्स हैं जो प्लेयर्स को अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन बीसीसीआई ये भी चाहता है कि इससे रणजी क्रिकेट की इज्जत कम ना हो और डोमेस्टिक सर्किट में भी शान बनी रहे। बॉलीवुड का एग्जाम्पल लेकर देखें तो समझिए, एक तरफ नारायण शंकर यानी कि मोहब्बतें के अमिताभ बच्चन साहब हैं और दूसरी तरफ राज आर्यन मल्होत्रा यानी कि शाहरुख खान। एक परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन की बात करते हैं और दूसरा एक मॉडर्न अप्रोच की। यही कहानी है T20 लीग्स वर्सेस डोमेस्टिक सर्किट की। हाशिम आमला जिन्होंने इस पर एक शानदार टिप्पणी दी। It's a very tough decision to make. So it has done that. The leagues have certainly done that. What it also has done, I mean, I look at, you know, the leagues that every country that has a T20 league, it's the youngsters are making the national team much quicker because they're getting recognized in these leagues. So it's a quick, acceleration from just playing domestically into international cricket. It's great in one side, and it's also challenging for that player on the other side. Sometimes they may get exposed very early, and you know, live the stardom of being in the national team, and then inevitably you're going to have some challenging times. And
you have to have some sort of strong structure or strong cricketing ethos that you've had built up that you can kind of follow. So, yeah, that's the challenges. Hindustan mein ya fir puri duniya mein jab bhi koi cricketer apni national team ke liye select hota hai to uske liye ek bahut garv ki baat hoti hai ki wo apne desh aur apne deshvasiyon ke liye khel raha hai. उनका प्रतिनिधि है, उनका रिप्रेजेंटेटिव है एक ग्लोबल स्टेज पर. लेकिन क्या लीग्स के आने से ये सब बदल रहा है? क्या पैसा एक बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर बन रहा है? और क्या ये नेशनल प्राइड से भी बड़ा मोटिवेशन हो गया है? और एक सवाल है, अगर कोई पैसे के लिए खेलता है तो क्या उसको जज करना चाहिए? अंग्रेजी में कहें तो ये एक मॉरल डिलेमा है. इस बारे में मैंने बात की वेस्ट इंडीज के एक फास्ट बॉलर टीनो बेस्ट से. आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है. I think what has happened now is that there are more avenues to be successful. And I think that's a good thing. You may have a guy that may not be able to make the West Indies team, but he's playing for a Stars cricket and he goes to a league and he does well. And all of a sudden, he's become the highest paid cricketer in the IPL. And now he's about to play for his national team. So I don't think that the national pride is gone and the guys are not passionate because of the money. I think guys have a more of an avenue to be successful. And I think that is very healthy for any sport. It's like the NBA, it's like the NFL. When a guy don't get draft, he goes and play in the Canadian Football League. When a guy doesn't can't make the Premier League in England football, he goes somewhere else and play in India and build his craft. He go to Japan, he go anywhere. So from an economic standpoint, I think sports have evolved and it's evolved tremendously. काफी कुछ बदल रहा है और क्रिकेट इवॉल्व हो रहा है. लीग्स के आने से गेम बदल गई है. लेकिन क्या क्रिकेटर्स को व्हाइट बॉल क्रिकेट और रेड बॉल क्रिकेट के बीच में एक राह चूज करनी चाहिए या फिर उनको ट्रेडिशनल डोमेस्टिक सर्किट्स में खेलते रहना चाहिए जिससे उनकी गेम में एक मैच्योरिटी आती है? ये रेड बॉल वर्सेस व्हाइट बॉल का डिबेट काफी लंबा है. अगले एपिसोड में करेंगे इस पर एक डिटेल्ड चर्चा आपके फेवरेट लेजेंड्स के साथ. सुनते रहिए 180 नॉट आउट. मैं हूं आपका होस्ट रमन रहेजा. A battle ball of fielding players with no fame. But little did they know, cricket would soon ignite a passion that would last through day and night. 189 out, we're going strong. 189 out, the game goes on.